आपका भाई? मोहम्मद वकास। जी, कहाँ से हैं आप? हम साहिवाल से ही हैं। साहिवाल से, किस जगह से? साहिवाल वी होटल के पास ही घर है। वी होटल? जी तो सर। फिर आप तो मेरे साथ नया टॉप के आ गए। जी बिल्कुल, नया टॉप के आ गए हैं। मजा आ रहा है इधर आके? जी अच्छा लग रहा है। फैमिली के साथ आए हैं? जी बिल्कुल, ये सारी हमारी फैमिली है, दोनों इनके लाइन 3 सेशन पहले भी हुए थे, तो पहले 3 कभी इनका नहीं, हम ये फर्स्ट अटेंड कर रहे हैं। मजा आ रहा है? जी अच्छा लग रहा है, गेट टुगेदर हो रहा है। तो आपको अब यानी कि ऐसे फंक्शन होना भी चाहिए? सर, बिल्कुल होने चाहिए, डेफिनेटली होने चाहिए। एक लोगों को एक अच्छा इन्वायरमेंट मिलता है और इन्जॉयमेंट होती है, तो होने चाहिए कि साहिवाल। आप करते क्या हैं? मैं जॉब करता हूँ पाइनियर में। अच्छा, इसीलिए जी। मजीद लोगों से बात करते हैं, छोटे छोटे बहुत प्यारे